समथिंग स्पेशल फॉर क्वालिटी वाला बकरा लवर्स। क्या बोलते हैं आलम भाई? अस्सलाम वालेकुम। हम लोग आए हैं क्लासिक गोट फार्म के आंगन में पड़गा में। आलम भाई के जो पर्सनल बकरे वो दिखाने के लिए, सेल के लिए बकरा है। आलम भाई, इसकी ये जो बकरा नायाब है, ये नायाब क्यों है, इसकी डिटेल बताएगी। इसकी डिटेल है 36 हाइट है इसकी। हाँ 75 केजीज वेट है। हाँ, और 2 दांत पे बकरा है भाई। 2 दांत पे फ्रेश। यस, फ्रेश फ्रेश, बिल्कुल फ्रेश। मतलब मैं बोल रहा हूँ 28 के लिए भी है तो कोई मुश्किल नहीं। इसके लिए, ब्रीडिंग के लिए, कुर्बानी के लिए, जिसको जैसे पसंद आए उसके लिए वैसा बकरा है भाई। ये बकरा अवेलेबल है पड़गा में क्लासिक गोट फार्म के आंगन में। जो भी इंटरेस्टेड पर्सन है, आलम भाई का नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, प्लीज कॉल करें। ब्रीडिंग के लिए चाहिए, कुर्बानी के लिए चाहिए, शौक के लिए चाहिए, हर चीज के लिए भाई ये नायाब बकरा है। माशाल्लाह, क्या बात है।